हेलो दोस्तों, पुराने से पुरानी खांसी को ठीक करें मात्र 5 से 6 दिन के अंदर। उसके लिए आपको करना यह है कि 1 चम्मच आपको काला मिर्च पाउडर लेना है, जो कि आसानी से कहीं पर भी मिल जाता है, तो ये तक कि हमारे घर पर भी मिल जाता है। और उसको लेने के बाद में आपको 2 से 3 चम्मच शहद लेना है, जो कि वो भी आसानी से हमारे घर पर ही मिल जाता है। उस शहद को लेने के बाद उसमें काली मिर्च पाउडर अच्छे तरीके से मिला देना है, और इसको 5 से 6 दिन खाने में ही आपकी खांसी हमेशा के लिए खत्म हो जाएगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, घर का वेज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं, ताकि आपको आने वाली न्यू वीडियो जल्द से जल्द मिल जाए। थैंक यू।